हेलो व्यूवर्स, माइनिंग मेड इजी बाय अतुल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अतुल दुबे और आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेगा मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर, इट्स ड्राइव एंड फिटिंग, जो कि रेगुलेशन नंबर 154 है, कोल माइन रेगुलेशन 2017 का। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका सब रेगुलेशन नंबर 1 डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं रेगुलेशन नंबर 153 का। रेगुलेशन 153 में एक लाइन आया था मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर को लेके कि हम लोग जो भी माइन वेंटिलेट करेंगे वो एक मैकेनिकल वेंटिलेटर द्वारा ही होना चाहिए। ओके, तो उसमें लेकिन इसको छोड़ के और कुछ भी नहीं बताया गया था मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर के बारे में। अब ये चीज कहाँ पता चलेगा? ये चीज हमको इस रेगुलेशन में पता चलेगा। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं सब रेगुलेशन नंबर 1। सब रेगुलेशन नंबर 1 ये कहता है कि हम वही मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर अपने माइन में इंस्टॉल करेंगे जो कि एडिक्वेट वेंटिलेशन प्रोवाइड करने में सक्षम रहेगा। अब वो चीज कहाँ लगाएंगे? सरफेस पे लगाएंगे कि बिलो ग्राउंड लगाएंगे? तो सरफेस पे लगाएंगे। अब बात आई कि सरफेस में भी कहाँ लगेगा, मतलब सरफेस में भी तो तरह तरह के ओपनिंग होते हैं। शाफ्ट ओपनिंग हो गया या फिर इंक्लाइन का ओपनिंग हो गया, चाहे हॉलेज लाइन जैसे है वो हो गया। तो उसके लिए हमको जो भी मेरा ओपनिंग होगा, चाहे वो शाफ्ट हो चाहे इंक्लाइन हो, उससे कम से कम 10 मीटर की दूरी पर लगाना पड़ेगा। अब इस सब रेगुलेशन में एक एग्जेम्पशन वाला भी बात है कि ऐसा माइन जो कि 24/10/1957 से पहले का माइन में जहां पे मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर 10 मीटर से कम दूरी पर लग चुका है, तो वहां पर ये बात वैलिड नहीं रहेगा। ओके, समझ गए? अब चलते हैं सब रेगुलेशन नंबर 2 में। सब रेगुलेशन नंबर 2 हमको ये बताता है कि फैन को पावर कैसे देना है। तो आइए चलिए देखते हैं। सब रेगुलेशन नंबर 2 कहता है कि जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट होगा उससे एक इंडिपेंडेंट लाइन दीजिए आप ड्राइव मोटर को, फिर ड्राइव मोटर पावर देगा फैन को और मेरा फैन घूमने लगेगा। ओके, अब सब रेगुलेशन नंबर 3। सब रेगुलेशन नंबर 3 कहता है कि हमको कम से कम 2 पावर का सोर्स देना पड़ेगा अपने मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर के लिए। क्यों देना पड़ेगा? कि इन केस अगर मेरा ये जो मेन पावर का सोर्स है वो अगर बंद हो जाए तो उस केस में, इमरजेंसी केस में, दूसरा मेरा इसको पावर देके हमेशा इसको चलाता रहेगा। ओके, अब चलिए देखते हैं सब रेगुलेशन नंबर 4। सब रेगुलेशन नंबर 4 हमको ये बताता है कि जो भी मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर माइन में लगेगा उसके लिए एक प्रेशर रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट हमको देना पड़ेगा जो कि हमेशा कंटिन्यूअसली प्रेशर रजिस्टर करेगा कि कितना प्रेशर हमारा फैन डेवलप किया है। ओके, अब लास्ट देख लेते हैं सब रेगुलेशन नंबर 5 और सब रेगुलेशन नंबर 6। सब रेगुलेशन नंबर 5 हमको ये बताता है कि हमारा मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर को हम ऐसे डिजाइन करेंगे, इंस्टॉल करेंगे और उसको मेंटेन करके रखेंगे कि जब भी जरूरत पड़ेगा तो हम रिवर्सल ऑफ एयर करंट आराम से कर सके। और लास्ट सब रेगुलेशन नंबर ये कहता है कि ऐसा शाफ्ट या फिर इंक्लाइन जिसमें मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर फिट किया गया हो और वो शाफ्ट आदमी या मटेरियल का रेजिंग और लोअरिंग में काम आता हो, या फिर वो इंक्लाइन जो आदमी और मटेरियल का रेजिंग लोअरिंग में काम आता हो, उसमें हमको एक एयर लॉक कंस्ट्रक्ट करके प्रोवाइड करना पड़ेगा। अब एयर लॉक हम लोग तब पढ़ेंगे जब एक साथ वेंटिलेशन डिवाइसेस पढ़ेंगे सारा कुछ। अभी जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है इसी को कहते हैं मैनोमीटर। ये कैसा डिवाइस है कि जो मेरा फैन कितना प्रेशर डेवलप करेगा उसको मेजर करेगा वाटर गॉज में। अब इसका थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में कि ये एक ग्लास का यू ट्यूब होता है जिसमें मैनोमेट्रिक फ्लूइड भरा रहता है, जनरली पानी रहता है वो मैनोमेट्रिक फ्लूइड। उसके बाद इसके दो एंड्स हैं, एक एंड इसका फैन शाफ्ट में जाता है पाइप द्वारा और एक एंड ओपन टू स्काई रहता है। ओके, तो अब प्रेशर डिफरेंस के कारण मान लीजिए अगर फैन शाफ्ट का प्रेशर ज्यादा है तो ये पानी को इधर ठेलेगा और ये इधर राइज करेगा। तो राइज करने के कारण क्या होगा कि इन दोनों पानी के लेवल में डिफरेंस आएगा और यही डिफरेंस हमको बताएगा कि कितना प्रेशर मेरा फैन डेवलप किया है। जैसे इस पिक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पानी का लेवल है, एक पानी का लेवल यहाँ है, तो यही डिफरेंस मेरा वाटर गॉज है। अब इस पिक में जो आपको दिख रहा है ये है ओरिजिनल पिक मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर का मोटर। ये है 3 फेज स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर।
ओके, तो ये हमारा कंप्लीट इंफॉर्मेशन था रेगुलेशन नंबर 154 के बारे में। वेरी वेरी थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। आई होप आप लोग सेफ होंगे और कहीं भी निकले तो मास्क लगा के निकले। और एक रिक्वेस्ट रहेगा आप लोगों से कि कृपया करके सब्सक्राइब बटन दबा दें और नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें कि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आप लोगों को टाइम भी पता चल जाए। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।